नमस्कार। मैं डॉक्टर निशांत फिर से रूबरू हो रहा हूं आप सभी लोगों से सोशल मीडिया के माध्यम से। आज हम एक बर्निंग टॉपिक पर चर्चा करेंगे जो रिसेंट 2 से 3 दिन पहले मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में 15 से 20 बच्चे की डेथ हुई थी कॉफ सिरप पीने से। उसके बारे में चर्चा करेंगे। कॉफ सिरप का काम कॉफ को रोकना है, ना कि बच्चों को मारना। लेकिन इतने बच्चों की डेथ हुई कैसे? एक दवा का नाम आया कोल्डरिफ, जिसमें पैरासीटामोल, फेनाइलिफ्रिन, क्लोरफेनरामिन है, और एक दवा जिसमें डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन है। ये सारी दवा अमूमन बच्चों में कॉफ के इलाज में यूज होता है, लेकिन बच्चों की डेथ तो होती नहीं है। वहाँ क्यों हुई, इसकी जानकारी मैं देता हूँ। बहुत सारी कॉफ सिरप में जितनी भी दवाएं में मैंने आपको कंपोजिशन बताई, जैसे डेक्स्ट्रोमिथॉर्फन, क्लोरफेनरामिन या फेनाइलिफ्रिन, इनके साथ एक सॉल्वेंट यूज होता है जो उस कॉफ सिरप को अडरलेस बनाता है, विस्कोसिटी प्रदान करता है और उसको स्वीटनिंग टेस्ट देता है, ताकि कॉफ सिरप बिटर ना लगे पीने में, कड़वी ना लगे। तो उनमें मेनली ग्लिसरीन, सॉर्बिटॉल और प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल यूज होते हैं। यही 3 सॉल्वेंट यूज होते हैं। लेकिन अगर छोटी मैन्युफैक्चरिंग हाउस प्रॉफिट कमाने के चक्कर में अगर उसमें ये तीनों सॉल्वेंट को रिप्लेस करके मैक्सिमम मुनाफा कमाने के चक्कर में डीईजी यानी कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल अगर यूज करती हैं, तो उसमें बच्चों की डेथ होती है। क्योंकि डीईजी डाइथिलीन ग्लाइकॉल लीवर में मेटाबोलाइज होकर के लास्टली ऑक्सैलिक एसिड बनाता है, जो कि किडनी को बहुत जल्दी डैमेज करता है और बच्चे एक्यूट रेनल फेल्योर में लैंड करते हैं और किडनी फेल होने से उनकी डेथ होती है। जांच में पाया गया कि उन कॉफ सिरप में 40 से 50% तक डीईजी यानी कि डाई इथिलीन ग्लाइकॉल का लेवल था, और उनमें जो नॉर्मल सॉल्वेंट होते हैं ग्लिसरीन, सॉर्बिटॉल और या प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल, इन सब के बदले डीईजी दिया गया था। तो चूक कहाँ हुई? चूक हुई मैन्युफैक्चरिंग हाउस से, जिन्होंने मैक्सिमम प्रॉफिट कमाने के चक्कर में डाइथिलीन ग्लाइकॉल को दिया सॉल्वेंट के बदले। इसलिए मैं हमेशा आग्रह करता हूँ कि जो भी बच्चे कॉफ सिरप पी रहे हैं, हमेशा ट्रस्टेड दुकान से कॉफ सिरप का परचेज करें। नंबर 2, बिल हमेशा लें, जीएसटी वाला बिल लें दुकान से कॉफ सिरप, और ऐसे ही कहीं से भी लेकर के कॉफ सिरप बच्चों को ना पिलाएं। प्रॉपर तसल्ली देख ले कि हाँ, उस कॉफ सिरप की नीड बच्चों को है या नहीं है, क्योंकि बहुत सारी केमिकल्स होती हैं जो कि बच्चे के किडनी के ट्यूब्यूल्स को नुकसान पहुंचाती हैं। और बस, थैंक यू।